अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। हम लोगों ने जो है ना मौसम के जो बदलते हालात हैं उनके पेश नज़र और खांसी ज़ुकाम से बचाव के लिए यखनी बनाने का सोचा। इसके लिए गाइस हमने लिए कोई मुर्गी के पंजे थोड़े से, ठीक है। फिर उनके ऊपर से इस तरह से के जो है ना उनका चमड़ा हटाया और उसके बाद फिर इनको अच्छे से वॉश किया और फिर इनको कुकर में चढ़ा दिया, नमक और हल्दी गरम मसाला ऐड करके, ठीक है। और साथ में आपने लहसुन भी डालना है, मुझे तो भूल गया था पर आप ज़रूर डालेंगे, ठीक है। क्योंकि आजकल मौसम बदल रहा है, बच्चों में नज़ला ज़ुकाम खांसी भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इससे बचने के लिए ये मुर्गी का जो सूप है ना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सो यकीनन आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आ गई होगी और जो सूप बनाने की ये रेसिपी है ये भी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो ज़रूर आप जो ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा और एक और बात याद रखिएगा कि मैंने इसके अंदर जो दलिया है उसको रोस्ट करके और फिर ग्राइंड करके डाला है, ठीक है। इंशाल्लाह मिलेंगे कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दुआ में याद रखिएगा और प्लीज़ जो वीडियो आप देख रहे हैं ना तो उस पर अगर आप कमेंट कर दें या